दोस्तों, अगर आपके पास बुलेट है तो मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूं। अगर आप नहीं सुनोगे तो पक्का आपका 3 से 4 हज़ार रुपये का नुकसान हो जाएगा। भले ही दोस्तों अपने बुलेट में आप सर्विसिंग टाइम पे टू टाइम कराओ चाहे मत कराओ, लेकिन अपने चेन पे मोबिल पक्का डालो दोस्तों, क्योंकि मैंने अपने चेन पे मोबिल नहीं डाली थी और इसका पूरा चेन सॉकेट ख़राब हो गया था। मुझे 3 से 4 हज़ार रुपये लगे इसको पूरी तरह से बदलवाने के लिए। या फिर आप चेन के लिए लुब्रिकेंट भी आता है, उसे आप मार्केट से परचेज़ कर सकते हो और हर महीने आपको इसमें डालते रहना है।